नमस्कार दोस्तों। वैसे तो पानी का कहर, बारिश के पानी का कहर हिंदुस्तान में चारों तरफ दिखाई दे रहा है, लेकिन सबसे ज़्यादा ग्रस्त हुआ है दिल्ली। दिल्ली के कई इलाकों में, मयूर विहार के साथ और भी कई इलाकों में जो है पानी का कहर देखने को मिल रहा है। घरों में पानी घुस गया है और यातायात साधन बहुत विलम्ब हो रहा है। यहाँ तक कि रिक्शा चालक, ऑटो चालक, यहाँ तक कि रेलवे स्टेशन के एरियाज़ में भी पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में रुक गया है, जिससे ट्रेनों के आवागमन में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। नेट पर एक ऐसी वीडियो मिली, एक ऐसी लड़की की वीडियो जिसका कल पेपर था, लेकिन वो कोस रही है केजरीवाल सरकार को। वो कह रही है कि बारिश का आना तो एक प्राकृतिक आपदा है, उसे कोई रोक नहीं सकता, लेकिन समाधान करना तो सरकार के हाथ में था, लेकिन सरकार ने वो भी नहीं किया। तो दोस्तों, आपका इस बारे में क्या कहना है, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाकर बताएं। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों। सीधा और यहाँ पे वोट मतलब चुनाव होता है, जनता लोग हमारे घर पे आते भीख मांगने के लिए, क्या हम पे देना, हम इतना पैसे देंगे। यहाँ पे जब हम लोग परेशानी में रहते तब नहीं आते जनता लोग हमारे पास, क्या हम तुम्हारा भला करें कि जगह दे, हमें कोई सावधानी नहीं मिलती है, कोई हेल्प नहीं मिलता। और जब उन लोगों को मतलब हम लोगों से जरूरत है तो हमारे घर पे जाते हैं कि कैसे रह रहे हो, कैसे, क्या हम पे वोट देना, हम तुम्हें पैसे देंगे, हम लालच देके हम उन्हें मतलब इतना लेवल तक हम पहुंचाते हैं।